हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल मैथ मस्ती 2.0 में। और मैं हूँ सालू यादव। तो बच्चों, आप सीख रहे हैं इंग्लिश अल्फाबेट लेटर्स का फोनिक साउंड। तो जितने भी अल्फाबेट लेटर्स हैं उनका अपना एक साउंड होता है। तो ई का साउंड होगा ए। आप ए से डी तक सीख चुके हैं। अब आप देखिए ई से। तो बच्चों, ई का उच्चारण होता है ए। ई का उच्चारण और भी होता है, पर ज्यादातर वर्ड्स में ई का उच्चारण ए होता है। जब आप सीबीएसई वर्ड पढ़ लेंगे, 2 लेटर्स 3 लेटर्स वर्ड, उसके बाद हम आपको ई का और भी उच्चारण बताएंगे, ठीक है। ई का उच्चारण होता है ए। तो ई फॉर एग बोलने से पहले बच्चों आप ई का साउंड क्लियर कीजिए अपने दिमाग में। ई का साउंड होता है ए। तो चलिए बोलिए आप मेरे साथ। ई ई ए एग। ई ए एग। ई ए एल्बो। ई ए एच। ई ए एंड। तो देख रहे हैं सभी जगह ई का उच्चारण हो रहा है ए। तो चलिए एक बार और बोलिए। ई फॉर एग। ई फॉर एल्बो। ई फॉर एच। ई फॉर एंड। बच्चों, लेटर एफ का साउंड होता है फ। फ। तो जब आप हिंदी में बोलते हैं फ, तो आपके दोनों लिप्स से आपस में टकराते हैं। पर जब आप इंग्लिश लेटर एफ का साउंड आप बोलते हैं फ। फ, तो आपके मुंह से ज्यादा हवा आता है, ठीक है। बस इतना ध्यान रखना है। तो बोलिए एफ फ। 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 तो बोलिए एफ फ फैट। एफ फ फेस। एफ फ फेल। एफ फ फास्ट। तो एफ फ फैट ऐसे बोलने से आपको समझ में आ रहा है कि एफ का उच्चारण होगा फ। फ। तो चलिए एक बार और। तो बच्चों, लेटर जी का साउंड होता है ग। ग। देखिए, लेटर जी का साउंड होता है ग। जी ग ग्रास। एक बार ऐसे बोलिए, जी ग ग्रास। तो आपको क्लियर होगा कि जी का साउंड होता है ग। जी ग ग्रास। जी ग गेम। जी ग गन। जी ग गेट। एक बार और बोलिए, जी फॉर ग्रास। ऐसे ही पढ़ना है ना आपको। जी फॉर ग्रास। जी फॉर गेम। जी फॉर गन। जी फॉर गेट। नेक्स्ट, एच का साउंड होता है ह। तो बोलिए एच ह हर्ट। एच ह हर्ट। एच ह हैट। एच ह हाइड। एच ह हॉट। एच फॉर हर्ट। एच फॉर हर्ट। पहले आपको एक बार ऐसे बोलना, एच ह हर्ट। तो इससे आपको साउंड क्लियर हो जाएगा कि एच का साउंड होगा ह। तो बोलिए एच फॉर हर्ट। एच फॉर हैट। एच फॉर हाइड। एच फॉर हॉट। आई। आई का साउंड होगा ई। आई का साउंड होगा ई। तो चलिए बोलिए आई ई इन। आई ई इंक। आई ई इल। आई ई इनबॉक्स। चलिए एक बार और बोलिए, आई फॉर इन। आई फॉर इंक। आई फॉर इल। आई फॉर इनबॉक्स। तो इन सभी वर्ड में आप देख रहे हैं आई का उच्चारण हो रहा है ई। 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 तो आई का उच्चारण होगा ई। तो लेटर जे का उच्चारण होगा ज। ज। तो बोलिए जे ज जैम। जे जे ज जार। जे जे ज जॉब। जे ज जेल। जेल। तो आप देख रहे हैं सभी जगह जे का उच्चारण हो रहा है ज। ज ज।
तो बोलिए J for jam, J for jar, J for job, J for jail। तो बच्चों लेटर K का साउंड होगा क, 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 सॉफ्ट क। तो बोलिए K क, K क किड्स, K क किट, K क किल, K क की। फिर से बोलिए K फॉर किड्स, K फॉर किट, K फॉर किल, K फॉर की। तो सभी जगह देखिए आप क्या बोल रहे हैं क, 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 क। तो लेटर K का साउंड होगा क। बच्चों लेटर L का साउंड होगा ल, ल। देखिए L ल लक, L ल लॉक, L ल लास्ट, L ल लाइक। तो सभी जगह देखिए क्या बोल रहे हैं आप ल, L को क्या बोल रहे हैं ल, ल, ल। जो भी हिंदी का जो आपका अक्षर है लेटर्स है उससे हल्का सॉफ्ट रहेगा आपका L का साउंड ल। तो बोलिए L फॉर लक, L फॉर लॉक, L फॉर लास्ट, L फॉर लाइक। का साउंड होगा M का उच्चारण होगा म, म। तो बोलिए तो M M M म मैप, M म मैट, M म मैन, M म मैंगो। हल्का सा हिंदी का जो भी लेटर है बच्चों अक्षर है उसी हल्का सा अंतर है दोनों के उच्चारण में। जैसे कि इसको बोलते हैं हम लोग म, पर इंग्लिश में इसको क्या बोल रहे हैं म, मैप, मैप। तो बोलिए M फॉर मैप, M फॉर मैच, M फॉर मैन, M फॉर मैंगो। तो देखिए ये सभी जगह क्या बोल रहे हैं म, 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 म। तो बच्चों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और हाँ बच्चों जरूरी नहीं है कि आप हमेशा कॉपी पेन पेंसिल और बुक लेकर के ही बैठे। आप ऐसे भी एक बार जब इसको आप पढ़ लेंगे कि M फॉर मैंगो, तो M म मैंगो। तो आप खेल रहे हैं कुछ भी कर रहे हैं आप मन में सोचते रहिए मैम क्या पढ़ाई थी, M का उच्चारण M म मैंगो। तो आपको इससे याद हो जाएगा क्योंकि आपको पूरा स्पेलिंग नहीं याद करना है। M फॉर मैथ, MAT मैथ नहीं। अगर आप बड़े बच्चे हैं कर सकते हैं तो कीजिए, नहीं तो मेरा मकसद है बस आपको पहला लेटर का साउंड याद करना, जैसे M का उच्चारण होता है म। के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक ये बाय बच्चों, टेक केयर योरसेल्फ।